हेलो फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्स करने वाले एक ऑटो स्टार्टर जो हमारे किसान भाइयों को बहुत ही अच्छी प्राइस में मिल जाएगा और ये सस्ता और टिकाऊ और मेड इन बाय इंडिया का प्रोडक्ट है। तो चलिए इसे विदाउट टाइम वेस्ट करते हुए अनबॉक्स करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, पहले फर्स्टली मेड इन बाय इंडिया की ब्रांडिंग दी हुई है। इसकी प्राइस आप देख सकते हैं, लेकिन इसकी रिटेल प्राइस नहीं है। अगर मेरे डिस्क्रिप्शन से आप इसे खरीदेंगे तो आपको 300 रुपये के आसपास गिर जाएगा। बाकी दुकानों पे अगर आप गए तो ये आपको 500 से कम नहीं गिरेगा, लेकिन मैं डिस्क्रिप्शन में सब कुछ दे दूंगा। यहाँ से इसका QR कोड स्कैन करके आप इसके बारे में और जान सकते हैं। ये मेड इन बाय इंडिया का एक अच्छा ऑटो स्टार्टर है जो हमारे किसान भाइयों को पंप में काम आता है। तो इसके कुछ पैकेजिंग ऐसे आती है, आप देख सकते हैं। तो बाकी बॉक्स में तो कुछ नहीं है। बॉक्स को इसको साइड में रख के बॉक्स को थोड़ा हटा देते हैं। तो ये हमारा ऑटो स्टार्टर फ्रेंड्स, ये हमारे किसान भाइयों को बहुत किफ़ायती, बहुत काम में आ सकता है। ये क्या होता है, जब हमारी लाइन, खेत की लाइन चल जाती है तो हम रहते हैं घर पे, हमें मालूम नहीं रहता कि खेत की लाइन गई। लाइन 10 मिनट के लिए जाती है और वापस आती है। तो वापस आने के बाद वो क्या होता है, हमारा पंप फिर से स्टार्ट नहीं होता। फिर से स्टार्ट, ये इसकी मदद से वो अपने आप स्टार्ट हो जाता है जब लाइन जाके वापस आती है। नहीं तो ये अगर लगाया नहीं हुआ तो लाइन जब जाएगी तो आपको खुद आके पंप को स्टार्ट करना पड़ेगा। ये आपका काम ख़त्म कर देता है। मतलब आप कहाँ भी बाहर भी गए, अगर खेतों की लाइन गई, पानी चालू है खेतों में, तो ये अपने आप उसको स्टार्ट कर देगा और बंद कर देगा। ये ऑटो स्टार्टर, अगर आप इसे सारी वायरिंग इसकी दी हुई है, कैसे क्या इसको कैसे लगाना है इसके बॉक्स पे दिया हुआ है। सब कुछ आपको बॉक्स में मिल जाएगा। उसके बाद इस वायर को आपको कैसे लगाना है, इसका पूरा मैनुअल आपको ये साइड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये पूरी इसकी वायरिंग है, ये जो आप देख सकते हो, बहुत आसान है इसे लगाना। और एक कलर भी आपको यहाँ पे दिए हुए है, आप देख सकते हैं। ये कलर जो है इन वायर्स के कलर है। इसको लगाने में ज़्यादा से ज़्यादा 10 या 15 मिनट लगेंगे और ये आपके मीटर बॉक्स पे आराम से फिट हो जाएगा। और एक कंपनी का ऑटो स्टार्टर है। आपको इसको ऑटो स्टार्टर पे लगाने के लिए बाईपास पे नहीं, यहाँ पे ऑटो पे ऐसे ऊपर की साइड क्लिक करना पड़ेगा, जब ये ऑटो हो जाएगा। जब आप इसे लगाएंगे तब इस पर अपने आप लाइट लगेगी यहाँ पे ऑन की। तो ये आपके किसान भाइयों के लिए एक नंबर प्रोडक्ट है, बहुत काम का है और चीपेस्ट प्राइस में ओरिजिनल है। इसकी 3 मंथ्स की वारंटी आती है। ओरिजिनल प्रोडक्ट्स है, आप देख सकते हैं। बहुत ही छोटा और अच्छा ये प्रोडक्ट है और पूरी बॉडी मेटल की बनी हुई है उसकी। मतलब नीचे भी गिरा तो टूटेगा नहीं। पैकिंग भी देख सकते हैं आप कितनी अच्छी है। इसकी पीछे टेक्स ओके लिखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। ये इसका सब मैनुअल है। तो ये था इसका फुल कंप्लीट रिव्यू। अगर आपको इसे खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से इसे खरीद सकते हैं। 300 साढ़े 300 रुपये आराम से आपको गिर जाएगा। अगर आप रिटेल दुकानदार के पास गए लेने तो इसको 500 रुपये से कम नहीं देगा। इसलिए आप मेरे अंदाज से तो आप डिस्क्रिप्शन